और दोस्तों आज हम बात करते हैं सर्दी में होने वाले नज़ला, खांसी, बुखार के बारे में और इसमें दी जाने वाली होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। पहले इसके सिम्टम्स अच्छे जान लेते हैं। दोस्तों जिन बच्चों में या बड़ों में ठंड में या ठंडी हवा की वजह से नाक बहती है या नाक बंद हो जाती है, गले में खराश हो जाती है या सर में दर्द रहता है या हल्का बुखार आ जाता है, तो उनके लिए कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन है जो बहुत अच्छा काम करती है, जैसे एकोनाइट, बेलाडोना और ब्रायनिया। ये तीनों ही मेडिसिन आपको 30 आवर में यूज़ करनी है। अगर डोज की बात करें तो आधे चम्मच पानी में 5 बूंद सुबह और शाम आपको 3 दिन तक यूज़ करनी है। उसके बाद जो आपके सिम्टम्स हैं वो धीरे धीरे ठीक हो जाएंगे। दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब